हेलो अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, मैं अदनान ख़ान एएसआर में मुनीशन बन्नू की तरफ से आपसे मुखातिब हूँ। और हमारे पास पाकिस्तानी प्रोडक्ट दो जो हैं वो मौजूद हैं। तो मैंने ज़रूरी समझा कि इसकी डिटेल, क्योंकि पाकिस्तान हमारा मुल्क है, पहले हमारा हक बनता है कि उनकी चीज़ों की प्रमोशन करें। और आजकल इम्पोर्टेड चीज़ें महंगी भी हो गई है, और ये एक अच्छी क्वालिटी की और अच्छी रिलायबल सेमी ऑटोमेटिक पिस्टल है या सब मशीन गन है। तो पहले भी हम इनके रिव्यू कर चुके हैं, मगर POF 4 और POF 5 दोनों हमारे पास मौजूद हैं। इन दोनों का कंपैरिजन हमने नहीं किया कि इनके वज़न और इनकी ओवरऑल लेंथ में कितना फ़र्क है और इनकी प्राइसेस क्या होती हैं। एक तो ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी की POF बनाती है, और ये किसी और के मुंह की बात मैं नहीं कर रहा, ये मेरा अपना जर्नल खुद एक्सपीरियंस है। और मैं 2017 से ये चीज़ POF 5 जो है वो यूज़ कर रहा हूँ, और हर किस्म के राउंड में इससे चला चुका हूँ। तो ये आजकल क्वालिटी के जो पिस्टल्स हैं, यानी कि 2 लाख तक जो होते हैं, उन्हीं की प्राइस रेंज में ये एक अच्छी चीज़ है सेल्फ डिफेंस के लिए और टारगेट शूटिंग के लिए। और हर किस्म का राउंड आप इससे पाक मेड, दर्रा आदम खेल मेड, पेशावर मेड, POF मेड, हर किस्म का राउंड इम्पोर्टेड तो बिल्कुल भी आप चला सकते हैं। इसमें कोई इशू नहीं आता। इसकी बैरल लाइफ बहुत ज़्यादा होती है। हार्ड क्रोम इसमें किया गया है और इसका क्रोम भी ख़राब नहीं होता। तो हमारा हक पहले ये बनता है कि अपने मुल्क से गिले तो करते रहते हैं, मगर जब उनकी अच्छी चीज़ हो तो उसकी प्रमोशन और उसकी अच्छाई खूबियाँ भी बयान करनी चाहिए। तो अभी आप इसकी डिटेल वीडियो, इसका वज़न, इसकी लेंथ और इसकी प्राइसेस आप इस वीडियो में चेक कर सकते हैं। अच्छा जी, तो ये हमारे पास मौजूद है POF 5। आप चेक कर सकते हैं इस पे, ये आप चेक कर सकते हैं POF MP5 इस पे लिखा हुआ है। पहले इस पे लिखा होता था POF 5 सिंपली। और इसमें एक चीज़ एडिशनल जो आई हुई है, वो इसमें बैरल जो होती है वो आप चेक कर सकते हैं, थ्रेटेड बैरल इसमें आई हुई है। इससे पहले जो आती थी MP5 या POF 5, उसमें थ्रेड्स नहीं होते थे, मगर इसमें थ्रेड्स आए हुए हैं और थ्रेड्स का कवर भी है, मगर इसके कवर में वो फंस चुका है, निकल नहीं रहा था। तो ये चीज़ इसमें एडिशनल आई हुई है, जो पहले हमने रिव्यू किया था और अभी तक जो आई थी उसमें ये चीज़ मौजूद नहीं थी। बकाया तो सिंपल गन है, सारी चीज़ें, सारी डिटेल हम इसकी पहले वीडियोस में शेयर कर चुके हैं। अभी बात करते हैं, ये हो गई POF 4। तो इसकी भी हम तफसीली वीडियो बना चुके हैं। अभी इसकी कंपैरिजन की वीडियो है, और आप इस पे चेक कर सकते हैं POF 4 पिस्टल। ये इसका सीरियल नंबर हो गया। POF 5 में एक चीज़ जो है वो इनमें आई हुई है कि पहले इनका कलर जो था वो ये ग्रेइश कलर जो वो करते हैं वो था, मगर अभी इनका ब्लैक पेंटेड कलर जो कि पुरानी MP5 या POF 5 का वो करते थे, उस कलर में ये अभी आने लगी है, मगर पहले कलर इनका चेंज था। तो अभी चेक करते हैं इसकी लेंथ। ओवरऑल लेंथ बट के बगैर POF 5 की ओवरऑल लेंथ जो है वो 17 इंचज़ इसकी लेंथ हो गई। 17 इंचज़ भी इतनी ज़्यादा लेंथ नहीं है, बहुत ही मुनासिब है कंसील कैरी के लिए। और बैरल लेंथ की अगर अभी बात करें तो इसकी बैरल लेंथ 9 इंच बैरल लेंथ हो जाती है, जो कि बहुत काफ़ी ज़्यादा है पिस्टल राउंड फायर करने वाली गन्स के लिए। अभी POF 4 की बैरल लेंथ ओवरऑल लेंथ चेक करते हैं, तो इसकी ओवरऑल लेंथ 13 इंच, यानी कि 4 इंच ये और भी कम है। और ये दोनों बट के बगैर होती हैं, और बट इसमें नहीं आई। और बैरल लेंथ फिर आप चेक कर सकते हैं, बैरल लेंथ इसकी 5 इंच हो गई। तो यही सिर्फ बैरल लेंथ इससे माइनस की गई है, बकाया दोनों एक ही चीज़ हैं। आप चेक कर सकते हैं इसका बेस जो होता है फ्रेम, आप उस पे POF 5 का फ्रेम भी लगा सकते हैं, और किसी चीज़ में भी फ़र्क नहीं है, ना इसकी बॉडी में फ़र्क है, ना मैकेनिज़्म में फ़र्क है। सिर्फ इनके बैरल में 4 इंच का फ़र्क किया गया है, और इसकी बैरल कम की गई है। कंसील कैरी के लिए ये फिर और भी ज़्यादा मुनासिब हो जाती है। बकाया मैगज़ीन कैपेसिटी 15 शॉट की इसके साथ POF की तरफ से आती है, मगर आप इसमें बड़ी 30 राउंड वाली मैगज़ीनें भी आसानी से यूज़ कर सकते हैं। और बट रिट्रैक्टेबल बट और
सिंथेटिक बट जो होती है सॉलिड, वो भी आप इसमें लगा सकते हैं। अभी इनका वज़न चेक करते हैं। तो 4 इंच इसका लेंथ कम हो गया है, मगर वज़न पहले हम करते हैं POF 5 का। थोड़ा वज़न में मुझे ज़्यादा लग रही है, मगर पता चल जाएगा कि कितना इसमें फ़र्क आता है। तो ये तकरीबन आप चेक कर सकते हैं 2.5 किलो इसका वज़न हो गया, जो कि मुनासिब वज़न है। और आप इससे टारगेट तकरीबन 100 मीटर तक आसानी से इस पे टारगेट अचीव कर सकते हैं। अभी POF 4 का वज़न जो है वो करके दिखाते हैं कि उसका वज़न कितना। ये दोनों चीज़ें आप याद रखें, दोनों चीज़ें बट के बगैर हैं, बट आप अलहदा से इनके लिए लेंगे। तो अभी आप ये चेक कर सकते हैं 2363 ग्राम, यानी कि 200 ग्राम का इनमें फ़र्क है। और लेंथ में इनके 4 इंच का फ़र्क है, और बैरल लेंथ में भी इन दोनों के 4 इंच का ही फ़र्क है। तो वज़न का फ़र्क ज़्यादा इस वजह से नहीं आया क्योंकि सिर्फ बैरल ही इसमें से माइनस की गई है, बकाया किसी चीज़ में भी इसका फ़र्क नहीं किया गया। अभी बात करते हैं इनके प्राइसेस की, कि इनकी प्राइसेस कितनी है। अच्छा जी, तो जैसा कि आप को मालूम होगा कि इंपोर्टेड सामान पिस्टलों के, तो टर्किश जो पिस्टल हैं उनके रेट्स कम हो गए हैं, और रशियन और चाइनीज़ और ब्राज़ीलियन ये सामान जो है ये ऊपर जा रहा है, महंगा हो रहा है। राइफ़लें भी महंगी हो रही है, मगर POF का सामान जो होता है उनका एक अपना ही प्रोसीजर होता है लेने का, और दूसरा उनके रेट्स का प्रोसीजर होता है। ये साल में तकरीबन 10 या 5% इनकी इंक्रीज़ होती है। और आपको ये भी अंदाज़ा होगा कि टर्किश में जो क्वालिटी वाली पिस्टलें होती हैं वो तकरीबन ही 2 लाख रुपए तक सारी होती है, और इनकी प्राइसेस भी 2 लाख, 2 लाख 10, 20, 50 तक हो सकती है। इसमें कैनिक, स्टूगर और गिरसन की पिस्तौलें आती हैं, और जो कम कीमत वाली होती है उनमें क्राल, बायस, एरमॉक्स और DY9, इन चीज़ों की प्राइसेस कम होती है। एवरेज रेंज में जिन पिस्टलों की प्राइस होती है वो ब्राज़ील की टॉरस है, और उसके बाद ज़िगाना की पिस्टलें जो होती है वो एवरेज 150 से लेके 2 लाख तक की इनकी प्राइसेस होती है। तो मैंने ये प्राइसेस डिटेल इस वजह से बताई क्योंकि इनकी कीमतें जो हैं आजकल वो 1,95,000 से लेके 2 लाख तक बट के बगैर होती है। और अगर रिट्रैक्टेबल बट कोई इसके साथ लेना चाहता है तो 40 से 45,000 तक इसकी रिट्रैक्टेबल बट मिलती है। और सॉलिड स्टॉक जो इसके साथ होता है वो फिक्स होता है और प्लास्टिक में होता है। उसकी कीमत तकरीबन 15,000 से लेके 20,000 तक बिल्कुल ब्रांड न्यू, और यूज़ में ये हो सकती है 5,000 से 15,000 रुपये तक। और मैगज़ीनें आजकल इसकी 9,000 रुपये तक की इसकी एक मैगज़ीन मिलती है। तो इंशाल्लाह ये सारी डिटेल इस वीडियो में आप लोगों को समझ आ गई होगी। तो आज तक इतना ही। आइंदा किसी और टॉपिक के साथ फिर हाज़िर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।